इस सिस्टम ने जितना घुमाया आज तक किसी सिस्टम ने नहीं घुमाया। चलो शुरू से बताता हूँ। सबसे पहले आज हमारे पास ये सिस्टम आता है, इसको करना अपग्रेड, मतलब इसका मदरबोर्ड खराब है, कस्टमर बोल रहा है इसका प्रोसेसर सब कुछ अपग्रेड करना है और इसी कैबिनेट के अंदर अपग्रेड करना है। लेकिन इस कैबिनेट में तो नहीं हो पाएगा क्योंकि इसकी एसएम पे जो है ब्रांडेड है, तो मदरबोर्ड में नहीं लग पाएगी। तो इसके मदरबोर्ड को निकाल लिया बाहर, रैम भी निकाल लेते हैं और इसके प्रोसेसर को निकाल लेते हैं। इसमें लगा होता है i5 7 जनरेशन का प्रोसेसर। दोस्तों देख सकते हो i5 7 जनरेशन का प्रोसेसर है और हमने लिया H110 न्यू मदरबोर्ड, इसमें कर देते हैं इंस्टॉल। और इंस्टॉल करने के बाद रैम भी इंस्टॉल कर दिया, उसके फैन पे पेस्ट वेस्ट लगाने के बाद प्रोसेसर पे पेस्ट लगा दिया। अब कर देते हैं फैन को भी इंस्टॉल और फैन को भी लगा दिया। और कस्टमर SSD साथ में लगा, तो SSD भी कर देते हैं इंस्टॉल, तो SSD भी लगा देते हैं। फिर कैबिनेट न्यू ले लिया, कैबिनेट में कर देते हैं इंस्टॉलेशन। और सारा कनेक्शन करने के बाद जो हमारे साथ होता है वो देखो भाई साहब, सब कुछ कनेक्शन होने के बाद, इतनी मेहनत करने के बाद जैसे ऑन किया डिस्प्ले में कुछ दिखाई नहीं रहा भाई साहब। इसकी रैम को भी चेक कर लिया, रैम न्यू लगा के चेक कर लिया तो भी डिस्प्ले में कुछ आ ही नहीं रहा है डिस्प्ले में। फिर इसका प्रोसेसर चेक करते हैं तो प्रोसेसर निकाल लेते हैं बाहर और न्यू प्रोसेसर ले लिया हमने i3 6 जनरेशन का। इसको करते हैं इंस्टॉल, फिर करते हैं ऑन। और ऑन करने के बाद दोस्तों देख सकते हो डिस्प्ले आ चुका है, मतलब भाई साहब प्रोसेसर खराब है। तो कस्टमर विंडो खुद डाल लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना।